हमारे गांव में कैसे हो दोस्तों, आप सब बिल्कुल बढ़िया होंगे भाई। तो आज एक नए ब्लॉग में आप सबका स्वागत करते हैं। बाकी देखो भाई, ऑर्डर लेके आई है। देखो दोस्तों, आप सब बिल्कुल बढ़िया होंगे भाई। तो आज एक नए ब्लॉग में आप सबका स्वागत करते हैं। बाकी देखो, आए हैं गाड़ी की सर्विस करवाने भाई यहीं तुलसी भाई की दुकान पे। बाकी देख लो, अभी दिए हैं उन्हें चलाने के लिए, वो गए हैं, राइड करके आएंगे तो फिर बताएंगे क्या क्या दिक्कत है। यार मैंने तो बता दिया भाई, सर्विस करवानी और शॉकर लीक कल गया था ना पापा के साथ, तो शॉकर लीक हो गया। बाकी देख लो भाई, ऐसी है दुकान इनकी। तो देख लो भाई, मतलब इस बाइक सर्विस वाले ब्लॉग में ज़्यादा कुछ बोला नहीं होगा, लेकिन भाई ये देख लो, ठीक है, कितना किलोमीटर चल गई है। मेन मतलब मेरा मोटिव यही रहता है कि कितने किलोमीटर चली है गाड़ी अपनी, यही चीज़ रहता है, ठीक है। बाकी देखो 58,147, आज भाई देखो क्लियर भी दिख रहा है, 58,147 किलोमीटर ये चल गई है।
इस पे आप सर्विस करवाए, बाकी अब 3,000 और जोड़ लो, मतलब कितना 61,200 के आसपास जो है कहीं जाके अब ये अगली सर्विस होगी अपनी। बाकी ठीक है भाई, देखो गाड़ी वगैरह धुल गई है, धुलने की भी वीडियो बन गई है थोड़ी बहुत जितनी बननी थी भाई। और मैं 15-20 दिन से भाई ना तो ब्लॉगिंग हो रही है ना कुछ नहीं। बाकी अपना एक वेट लॉस चैलेंज था वो भी हमने खत्म ही कर दिया। क्योंकि भाई मतलब यार वीडियो हमसे मतलब वीडियो तो देखो बन रही थी भाई, लेकिन टाइम हमें नहीं मिल रहा था, क्योंकि हमें थोड़ा बहुत पैसा भी कमाना है ना अपने काम के जरिए से। बाकी देखो क्या चीज रहेगा भाई। बाकी ये तो खत्म हो गया चैलेंज अपना, 60 दिन का था तो 40 दिन मेरे हिसाब से आई थिंक 40 दिन समथिंग कंप्लीट हुआ। बाकी तो देख लो है ना। बाकी ये देखो भाई गाड़ी अब हो गई रेडी, और बाकी देख लो इधर का सीन। बाकी अब आज देखो, आज सुशील भाई भी आ गए हैं गांव से। तो हाँ उनके भाई की शादी थी ना, तो उसमें गए थे हम, ऐसे बस घूमे टहले चले आए। बाकी 10-11 दिन गांव में भी रुके, गांव में भी एक्सरसाइज वगैरह की। बाकी तो अब चलते हैं यार। देखो सुबह से कुछ खाए नहीं भाई, 11 बजे आ गए थे, अब 3 बजने को आ गए। देखो 2:50 ठीक है, मतलब 3 बजने को आ गए भाई। अब यही सीन है और क्या। अब चलते हैं भाई घर, सीधा खाना पीना खाते हैं। अब इस ब्लॉग को शायद यहीं पे हम एंड कर देंगे, क्योंकि ब्लॉग हम बना नहीं रहे ना। तो देखते रहना भाई, लाइक करना, सब्सक्राइब करना। ये ओनली बाइक सर्विस पे ब्लॉग है बस, ठीक है। तो देख लो भाई आए हैं तेल डलवाने। देखो अभी कितने का तेल जाता है। मेरे हिसाब से इसमें जाएगा मतलब 800 तक, 800 से मेरे हिसाब से कम ही रहेगा थोड़ा मतलब कितना 800 में 10-20 रुपए कम ही रहेगा, इतने का ही जाएगा। बाकी देखते हैं भाई ये सीन है, ठीक है ना। फुल करनी है बड़े भाई। हाँ हाँ दोनों कर दूंगा थोड़े। हाँ बस और कर दो आ जाए तो बस करो 817।